फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ एक स्क्वीज़ी बनाना। ये बहुत ही इजी और बहुत ही अच्छा प्रोसेस है, तो इसको लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। हम क्लाउड वाली स्क्वीज़ी बना रहे हैं। तो क्लाउड वाली स्क्वीज़ी बनाने के लिए हमने वाइट पेपर को क्लाउड के शेप में काट लिया है और टू पीसेस काटे हैं और एकदम सेम रहने चाहिए वो पीसेस, सेम साइज के। और उसके बाद हम करेंगे से हम लोगों को एक क्लाउड के पीस में स्माइली बनाना है और उसके आईज बनाने हैं। स्माइली और आईज मैंने बना ली है। आप इसको और डार्क कर सकते हो या फिर आप दूसरे स्माइली या आईज बना, मतलब कुछ भी कर सकते हो आप इसमें। मैंने आप स्माइली नहीं भी बना सकते हो। और ये जो हमारा था, इसको एक साथ मैंने दोनों को ऐसे लगा दिया है, ये दोनों को, और एक सेलो टेप से, नॉर्मल सेलो टेप से इसको रैप कर दूंगी। थोड़ी सी नीचे की पार्ट जो है वो मैं छोड़ रही हूँ, ये वाली पार्ट, नहीं तो और मैं सारी रैप कर रही हूँ। ये जो हमने लास्ट पार्ट छोड़ा था थोड़ा सा, और मैंने सारा सील कर दिया है। थोड़ा सा जो मैंने छोड़ा था ये वाला, इसमें हम कॉटन भर देंगे। अब मैंने इसमें कॉटन भी भर दिया है और इसको मैंने सेलो टेप से सील भी कर दिया है। ये हमारी स्क्वीज़ी तैयार है बनकर, और कितनी अच्छी सी छोटी सी प्यारी सी बन गई। आप इसे बड़ा भी बना सकते हो। ये आप देख सकते हैं कितनी अच्छी सी बन गई है, हमारी बन के तैयार हो गई है। तो कैसी लगी आपको ये स्क्वीज़ी? अगर आपको कोई और शेप की बनानी है या फिर कोई और, तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करना, बेल आइकन भी दबा देना। तो तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।